तो देखो ये क्या है, अल्युमिनियम क्या है बोलो, मेटल है। और ये क्या है, एसिड है। पढ़ा है ना, तुम लोग को तो पढ़ाए थे। जब अल्युमिनियम मतलब मेटल एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो भाई हम एक तो मतलब पर्टिकुलर कोई मेटल ही लिए, तो क्या बनाया वो कंपाउंड, AlCl3 और हाइड्रोजन गैस। यही गैस क्या करता है, रिलीज होता है ना। और इसी में अगर तुम इसको अगर हीट दोगे, जलाओगे, तो कैसा साउंड देगा, पॉप का साउंड देगा। चलो इसका प्रैक्टिकल करो, आ जाओ करके दिखा दो आपके पास। ये एल्यूमिनियम मेटल है और ये HCl है। चलिए तो